अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल अली भाई कार डायग्नोसिस। आज हम बात करने वाले हैं गाइज टाटा नैनो सीएनजी के बारे में। इस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है कि गाड़ी स्टार्ट करने के बाद में फ़ौरन बंद हो जा रही है। तो गाइज हमने बहुत कुछ गाड़ी का खोला हुआ है चेक करने के लिए। ये देखिए गाइज, सीट वगैरह और वायरिंग वगैरह बहुत सारी चेक की हुई है। आपको मैं प्रॉब्लम बताता हूँ कि गाड़ी स्टार्ट करने के बाद में कैसा बंद हो रही है। ये देखिए गाइज, ये देखिए गाइस, गाड़ी जब हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं, ये देखिए गाइस, गाड़ी स्टार्ट हुई है। ये देखिए गाइस, गाड़ी स्टार्ट हुई है और जैसा एक्सेलेरेटर कर रहे हैं वैसा बंद हो रही है। ये देखिए गाइस, स्टार्ट करने के बाद जैसा ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस, और फटाकड़े भी मार रही है गाड़ी। ये देखिए गाइस, आपको बताता हूँ गाड़ी स्टार्ट करने के बाद में क्या प्रॉब्लम शो हो रहा है। अभी हमने गाड़ी स्टार्ट की हुई है। ये देखिए, गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है। और जब हम रेस करते हैं गाइस, जब हम एक्सेलेरेटर करते हैं, गाड़ी में फायरिंग हो रही है। इस गाड़ी के क्वाड केबल भी चेंज किए हुए हैं और जो स्पार्क प्लग है गाइस, स्पार्क प्लग भी चेंज किए हुए हैं। और इस गाड़ी का जो फ्यूल पंप है गाइस, फ्यूल पंप भी चेंज किया हुआ है इस प्रॉब्लम के लिए। दूसरे गैरेज से मेरे पास गाड़ी आई हुई है ये। तो गाइस, इसका जो प्रॉब्लम है, हमने इसका प्रॉब्लम निकाला हुआ है कि इस गाड़ी का क्या प्रॉब्लम है और ये किस वजह से ऐसा कर रही है। ये देखिए गाइस, क्लस्टर मीटर के अंदर कंटिन्यू चेक लाइट शो हो रही है। ये देखिए गाइस, क्लस्टर मीटर में कंटिन्यू चेक लाइट शो हो रही है। ये देखिए, ये कोड O2 सेंसर का है गाइस। जब टाटा नैनो के अंदर O2 सेंसर ख़राब होता है या चॉकअप होता है, उस वक्त गाड़ी मिस फायरिंग और झटके मारना शुरू करती है और गाड़ी रनिंग में बार बार बंद होती है। और जब भी एक्सेलेरेटर करते हैं गाइस, उस वक्त प्रॉपर एक्सेलेरेटर नहीं होती। तो गाइस, टाटा नैनो सीएनजी के अंदर 2 सेंसर दिए हुए होते हैं, O2 सेंसर। बाकी सारे गाड़ियों के अंदर एक सेंसर दिया हुआ होता है। जैसा 2012 की, 2013, 14, 15 की जो गाड़ी है, 2013 तक की जो गाड़ियां हैं, उन गाड़ियों के अंदर प्योर पेट्रोल के अंदर सिर्फ सिंगल O2 सेंसर दिया हुआ होता है। और उसके बाद से जितने भी गाइस गाड़ी आई हुई है, जैसे टाटा नैनो सीएनजी है और AMT है और जो ट्विस्ट वाली वगैरह जो गाड़ियां हैं, इन गाड़ियों के अंदर 2 O2 सेंसर दिया हुआ है गाइस। और दोनों O2 सेंसर का अपना अलग अलग काम है। अगर उन दोनों O2 सेंसर में कोई भी एक सेंसर अगर ख़राब होता है तो गाइस, गाड़ी सेम जैसा अभी ये गाड़ी जैसा प्रॉब्लम शो कर रही है, उसी तरह वो गाड़ियाँ भी प्रॉब्लम शो करेगी। तो गाइस, मैं बताता हूँ इस गाड़ी के अंदर कौन सा जो सेंसर है ख़राब हुआ है। ये देखिए गाइस, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि इस गाड़ी के अंदर 2 सेंसर दिए हुए हैं। ये देखिए गाइस, एक तो ये सेंसर है O2 सेंसर, और दूसरा गाइस ये सेंसर है। ये देखिए गाइस, एक ये सेंसर है और एक ये सेंसर है। तो देखते हैं खोलकर चेक करके गाइस कि कौन सा सेंसर फॉल्टी है। ये और जैसा हम कोई कपलर वगैरह भी जब निकालते हैं गाइस कोई सेंसर का, तब भी ये पता चलता है कि कौन सा सेंसर ख़राब हुआ है। लेकिन गाइस, इस गाड़ी के अंदर हमने ऑलरेडी चेक किया हुआ है, ये जो सेंसर है, ये सेंसर ख़राब हुआ है। ये सिर्फ आपको बताने के लिए फिर से हमने लगाकर गाड़ी का प्रॉब्लम आपको बताने के लिए ये सब किया हुआ है। तो ये देखिए गाइस, इसका कपलर निकाल कर चेक करते हैं। ये देखिए गाइस, हमने कपलर निकाला हुआ है। हम गाड़ी स्टार्ट करके चेक करते हैं।
गाड़ी स्टार्ट की हुई है। अभी हमने गाड़ी स्टार्ट की हुई है और गाड़ी स्टार्ट करने के बाद जो गाड़ी का हैंडलिंग है, जो मिस फायरिंग जैसा गाड़ी कर रही थी, तो वो अभी कम हुआ है गाड़ी। ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस। और कपलर निकालने की वजह से थोड़ा मतलब गाड़ी एक मिस फायरिंग कर रही है, लेकिन जैसा गाड़ी पहले कर रही थी वैसा गाड़ी पहले जैसा नहीं कर रही है। तो ये गाइस हमने ये वाला ऑटो सेंसर का मतलब कपलर निकाला हुआ है, यानी यही सेंसर है जो मतलब ख़राब हुआ है गाइस। अगर हम ऑटो सेंसर चेंज करेंगे तो ये गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और इस गाड़ी के अंदर फ्यूल पम्प डालने की ज़रूरत नहीं थी गाइस, गैरेज वालों ने फिर भी फ्यूल पम्प डाला हुआ है। इग्निशन कॉइल डालने की ज़रूरत नहीं थी, कॉर्ड केबल और स्पार्क प्लग वगैरह भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं थी। गाड़ी कंटिन्यू रनिंग थी कस्टमर की, और सर्विस करके ज़्यादा वक्त हुआ नहीं था। इस प्रॉब्लम के लिए जब गाड़ी गैरेज के अंदर डाले तो ये सारी चीज़ें इन्होंने चेंज की हुई है। और इस गाड़ी के अंदर गाइस सिर्फ ऑटो सेंसर का प्रॉब्लम है। तो गाइस बहुत सारे वीडियोस के लिए और ऐसी टाटा नैनो के जानकारी के लिए फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करें गाइस। थैंक यू।